याद है. सो बिकॉज मैं आपकी सारी पिक्चर्स अंडरग्राउंड कर दूंगा, हैव टू एक्चुअली प्लीज ऐसे मत कीजिए ये वो. ही वुडंट अंडरस्टैंड. आफ्टर 3 मंथ्स ही कॉल्स मी, यू नो व्हेन आई थिंक ऑफ हिम आई कैन एक्चुअली स्टिल सी हिम टॉकिंग टू मी. सो देन वी टू डिड अनदर फोटो सेशन. ही गेव मी सम लवली ब्लो अप्स टू पुट इन माय हाउस व्हिच आई हैड इन माय मेकअप एंड देयर इज नो लाइटिंग. इट्स हिज फेवरेट लिटिल खिड़की that got all the sunlight and that was it. So years passed by, I got married, I had kids, and then one fine day I get a call from him about 10 years later or maybe even more, and he says Tanaz, and I immediately recognize his voice. I said JP Singhal ji, aap kaise ho, aapne kaise mera number dhoonda? He says meri granddaughter Payal aur aapki ek common friend hai who is also over here right now, Pooja, and he found my number from him, from her, and he called me. And he says, I have a gift for you, which I want to give you, along with your husband. So I'm going to come over to your house. And one day he fixed a day and came to my house with a coffee table book. I don't know how many of you all are aware of it, but he has made this beautiful coffee table book with veteran actresses, including Juhi and Poonam ji and everyone, and he had my pictures in it and he wanted to show it to me with Chirag and say I'm so proud of you and I'm so happy that you didn't get into movies, you've got a lovely family. He knew my family from the art world and he was really happy, and I mean, to me it was the best gift ever because all my work, my photos were there in the book with him. It was a great honor to be in his book, and he came home, we had tea. And he kept in touch with me till his last few days, and I really, really miss him. So wherever you are, we love you and we miss you. Thank you so much. Wasn't that a wonderful piece of story with her life? Isn't it? Let's have a big round of applause once again. I will now request Maria Goretti, popular MTV VJ and host of the Maria Goretti Corner, our friend and foodie Maria, to come on stage and speak a few words. A round of applause. Hi, not so much of applause because unfortunately I never really met Payal's granddad. The one's done by this amazing man. And you know, it's funny, but in school, we never really taught about the artists in our own country. And so I grew up really loving Picasso, and I love Van Gogh, and you know, you remember Dali, but nobody tells you about the people of your soil. And that is something that I see changing today, and I think it's amazing. I think out of 2,700 works that he has done throughout his life, they've been taken 80 crore times. They've been produced 80 crore times, which I think is completely amazing. And the fact is that not all of this art is actually available to everyone. I really think having a program in school where you learn to appreciate art, not just art, but learn to appreciate artists from our own soil is so very, very important. I also realized after looking at all the paintings, her grandfather's work, that kept changing. You know, the only thing constant in life is change. And what I've seen from all his work is just that you can just see various phases that he went through. And that is so amazing. He never stopped growing. And that's something that we all should never stop doing, because if you don't continue growing, but you still retain that little kid in you, you're never really going to enjoy life. And so I think we should live like JP Singhal did, with lots of color and beautiful, beautiful canvases. Thank you.
सिंगर साहब इतने कमाल के आर्टिस्ट थे एक्चुअली मुझे पता नहीं था। मैं उनसे तब मिली जब मैं इंडस्ट्री में आ रही थी, तो मैं खुद ही बहुत छोटी सी थी, यंग एकदम, तब उनसे मुलाकात हुई। वो तो एक्सपीरियंस सीनियर पर्सन थे इंडस्ट्री के, इनफैक्ट जैसा उन्होंने कहा कोई 150 से ज़्यादा फिल्मों के पोस्टर्स उन्होंने बनाए। तो आप जब भी कोई पोस्टर देखते हैं 70s के 80s के, चांसेस आप उन्हीं के हाथ का बना हुआ है। बेसिकली अगर आपके फोटोज देखें, उनका कलेक्शन देखें, तो काफ़ी अच्छे और एक जो देखो आने वाली तस्वीर है वो आपकी उन्होंने बनाई हुई है और एग्जीबिशन में मौजूद है। मैं तो बहुत सालों के बाद ये फोटो देख रही हूँ, तो मुझे लगा माय गॉड मुझे याद है कि हमने किया था, मगर देखा नहीं ना, इतने साल हो गए तो यहाँ देखा। अजी ऊपर वाली तो बहुत स्वीट वाली आई है, हमने कहा अरे वाह अच्छी लग रही थी, बहुत ही यंग बट नाइस। चलिए फोटो तो एक बात है, आई ऑलवेज न्यू हिम एज अ फोटोग्राफर, एक्चुअली आई हैड नॉट सीन हिज पेंटिंग्स बिफोर, तो आज मैंने भी उनकी पेंटिंग्स देखी हैं जो उन्होंने किया, मुझे नहीं मुझे कभी एहसास नहीं हुआ ये कितनी सफाई से वो पेंटिंग करते हैं। आप देखिए यहाँ पर पोर्ट्रेट्स हैं, फुल साइज लोग हैं, स्ट्रोक्स देखिए उनके इतने इतने सफा, इतने सुंदर, इतने क्लियर, इट्स रियली लवली। ही वॉज सो टैलेंटेड एंड फ्रॉम नेचर टू पीपल टू मूर्तिज और रिलीजियस पेंटिंग्स उन्होंने पूरा कवर किया। व्हाट टैलेंट, हाउ वर्सेटाइल। चलिए उनकी लाइफ टाइम में पता नहीं हमने उनको इतना अप्रिशिएट किया या नहीं, मगर आज तो यंग आर्टिस्ट आएंगे ये सब देखेंगे। बिल्कुल, अगर हम इस टाइम नेटवर्क पर चल रहे हैं और डांडिया का माहौल है तो उसमें आप भी उस बढ़ चढ़ के हिस्सा लेना चाहेंगे। मैं अब बाहर तो जाना कम हो गया है नवरात्रि के लिए, मगर बचपन में बहुत करते थे, बहुत अपने फ्रेंड्स के साथ जाते थे, बिल्डिंग्स ढूंढते थे हम लोग कि हमारे नेबरहुड में कहाँ हो रही है डांडिया, तो हम वहाँ पर जाके नाचेंगे। अब हम रहते हैं नवरात्रि के टाइम पे एक दिन तो हमारे घर पे रखते हैं, साथ बहुत सारे बच्चों के फ्रेंड्स को, उनकी मम्मी डैडी जो सबको बुलाते हैं, बहुत मेला जैसे लगता है, सुंदर माहौल होता है। स्पेशल थॉट की बात करें तो जो हिसाब लगा वो सारी बहुत एक स्पेशल मोमेंट रहा नवरात्रि के टाइम पर, तो वो कौन सा आप डिस्क्राइब करेगा? एक स्पेशल रहा है, वेल चाइल्डहुड मेमोरीज ऑफ कोर्स आर वेरी स्पेशल, किया जैसा मैंने कहा कि हम लोग शाम होती थी थोड़ा बहुत जो भी कपड़े वैसे जैसे मतलब जैसे इंडियन अपने पास तब इतने सारे नहीं होते थे, तो जो भी होता था थोड़ा सज धज के निकलना कि चलो कहाँ है डांडिया, कौन सी बिल्डिंग में चल रहा है, एंड हम लोग घुस जाते थे वहाँ पर पार्टिसिपेट करने के लिए। एक मेरी ख्वाहिश है, मैंने बहुत सुना है इसके बारे में कि अहमदाबाद में, गुजरात में, सूरत में, बड़ौदा में, आप आकर वहाँ पर देखिए ये डांडिया क्या होता है। मतलब मैंने सुना है कि कोई हज़ारों लोग एक सर्कल में नाचते हैं, वैसे भी वो क्योंकि उनका नृत्य है तो वो बहुत बड़े सुंदर तरीके से नाचते हैं, एक साथ नाचते हैं, तो ये मुझे देखना। ज़रूर ज़रूर, एक आई थिंक इट्स अ वेरी नाइस फिल्म, बहुत बहुत अच्छी फिल्म बनी है, चौक एंड डस्टर, आप उसे देखने ज़रूर आइएगा, बस आई थिंक 2-3 महीने में आ जाएगी। थैंक यू सो मच।